सिंह पंडित। जी सर, क्या करते हैं आप? रिटायर हूँ फिलहाल, मैं पुलिस विभाग में था। जी जी जी। तो सर आपको क्या प्रॉब्लम हो रही थी, थोड़ा सा बताइए। मेरी बैक में और घुटनों में दर्द था। जी जी, कितने टाइम से सर? ये करीब हो गया महीने 1.5 महीने से। तो अब से पहले आपने कहाँ पे ट्रीटमेंट कराया सर? तो एक डॉक्टर को दिखाया था MBBS को, जी जी। उन्होंने मेडिसिन दी थी लेकिन उससे कुछ हुआ नहीं। जी जी जी। उसके बाद आपके पास आया मैं। जी जी 4 विजिट में मेरा घुटने का दर्द तो बिल्कुल बंद हो गया। जी जी। और बैक में कितना है सर? बैक में बिल्कुल मामूली सा है। मतलब कि 100 में से कितना होगा सर? 80%। 80%। तो सर ये जैसे कि जो बैक की जो प्रॉब्लम है, हमने इसका कोई मेडिसिन तो नहीं दिया ना आपको? नहीं, मेडिसिन। तो दूसरे क्या संदेश देना चाहते हैं सर, जैसे कि लोगों को प्रॉब्लम बढ़ रही है आपके लाइफ स्टाइल में, दूसरों को क्या संदेश देना चाहते हैं जिनको ऐसी प्रॉब्लम रहती है, को रिलीफ मिला है, तो दूसरों को क्या संदेश देना चाहते हैं? तो मैं तो यही कहूँगा कि मेडिकल के बजाय यहीं आपके पास आके जी इलाज को कराएं। कैरोप्रैक्टर ये बोन सेटिंग को एडजस्ट कराएं, आपकी हड्डी को एडजस्ट भी किया गया है सर। जी ठीक है सर, थैंक यू। अब थोड़ा सा एक बार चल के दिखाएंगे थोड़ा सा ना, कैसा लग रहा है आपको घुटने को, मतलब कि चलने में कितना रिलीफ है। टर्न लेके आएंगे सर, वापस आओ सर, टर्न लेके। तो सर अच्छा ट्रीटमेंट लगा इसको? तो दूसरे को क्या संदेश, मतलब बेटर चीज़ है, अच्छी चीज़ है? यही है। जी जी, मतलब मेरा तो कहना यही है कि बजाय डॉक्टर के जी जी आपके पास आके दिखाएं। जी जी जी। ठीक है सर, कैरोप्रैक्टर ट्रीटमेंट कराएं।